Hare Krishna. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Gopijana Vallabha Girivara Dhari. Jaya Gopijana Vallabha Girivara Dhari. Yashoda Nandana Vraja Janarangana. Yashoda Nandana Vraja Janarangana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jayam Vishnupad Paramhansa Paribrajaka Charya Shtotara Satahis Divine Grace Abhay Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Gokulananda Ki Jai. Shri Shri Gaur Nitai Ki Jai. Shri Shri Jagannath Baladeva Subhadramai Ki Jai. Shri Shri Sita Ram Lakshman Hanuman Ki Jai. Shri Ram Navami Mahotsava Ki Jai. Nitai Gaur Premanande. Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Guru Gauranga Ki Jai. Om Jnana Timiram Dasya Jnananyuna Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam. Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sakrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Preshthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine. Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine.
Mukam karoti vachalam pangum langhayate girim yat kripatam aham vande shri gurun dinatayanam vancha kalpataro bhyascha kripa sindho bhevacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha namo mahavadanyaya krishna prema pradayate krishnaya krishna chaitanya namne gauratvishe namaha pancha tattvatmakam krishna bhaktarupa swarupakam bhaktavataram bhaktakhyam namami bhakta shaktikam aradhyo bhagavan vrajeshatanayas taddhama vrindavanam ramya kachidupasana vrajavadho vargenaya kalpita srimad bhagavatam pramanamamalam prema pumartho mahan Shri Chaitanya Mahaprabho Matamidam Tatra Dharana Paraha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishvanusute Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Dvaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna इस राम कथा के अनुष्ठान में आप सबका हार्दिक स्वागत है कल साढ़े साती की चर्चा कर रहे थे साढ़े साती से सभी लोग परेशान हैं क्योंकि जीवन में दो तीन बार तो कम से कम हर एक व्यक्ति के जीवन में ये साढ़े साती का समय आ जाता है साढ़े सात सालों का की जो अवधि होती है जिसमें शनि दशा होती है तो कल चर्चा ये हो रही थी कि जब रावण के पुत्र सबसे बड़े पुत्र जिनका नाम आगे चल के मेघनाद रावण रखने वाला था उसका जन्म होने वाला था तो रावण ने सारे ग्रहों को अपने वश में कर लिया वैसे तो पहले से ही वश में कर लिया था परंतु इस समय रावण ने सारे ग्रहों को ऐसे स्थान में रहने के लिए आदेश दिया जिसके द्वारा जो बच्चे की पत्रिका होगी जन्म पत्रिका वो इतने अनुकूल होगी कि उस पुत्र की हत्या कोई नहीं कर पाएगा वो ज्ञान से पूर्ण होगा शक्ति से पूर्ण होगा वो प्राय अमर हो जाएगा ऐसे पत्रिका हो जाए मेरे बच्चे का इसलिए सारे ग्रहों को उन्होंने आदेश दिया कि आप इस स्थान में जाकर उपस्थित होना वैसे रावण ज्योतिष शास्त्र में काफी निपुण था सब जानता था कि कौन से ग्रहों को कहां होना चाहिए पत्रिका में उसका क्या प्रभाव पड़ता है तो क्योंकि सारे ग्रहों को वश में कर लिया था वो तो 11वें भाव में पहुंच गए एकमात्र शनि नहीं पहुंचा शनि जाके और एक भाव में 12वें भाव में जाके
प्रवेश कर गए, जिसके कारण जब इंद्रजीत या मेघनाथ का जन्म हुआ तो फिर ये एक दोष था और इसके कारण उसे आगे चल के इसकी हत्या लक्ष्मण के हाथों होनी थी। तो कल आपको हम एक लोक कथा सुना रहे थे, वो कथा पूर्ण नहीं कर पाए। तो कथा यही है कि जब रावण ने सारे ग्रहों को वश में कर लिया था तो अपने पैरों के नीचे उनको रखा था, तो सारे ग्रह जो हैं, अर्थात ग्रह का मतलब है कि जो ग्रहों के अधिष्ठाता देव हैं वो, तो उनको ऐसे अपने पैरों के नीचे रखा था कि उनका मुख जो है वो नीचे जमीन की ओर था और उनका पीठ रावण की ओर था। रावण ने उनकी पीठ के ऊपर अपना पैर रखा था, कुचल के रखा था नीचे। तो जब देवलोक में सारे देवताओं ने देखा, वो भी रावण से बहुत घबराते थे, पराजित हो गए थे रावण के द्वारा, तो उन्होंने ग्रहों से कहा, भाई आप भी जरा इस स्थान में नहीं रहना जो कि बहुत अनुकूल होगा इसके बच्चे के लिए, ये इतना नाक में दम बन गया है सारे ब्रह्मांड के लिए, अब इस बच्चे की जन्म पत्रिका भी ऐसी होगी तो फिर क्या होगा, इसलिए आप अनुकूल स्थान में नहीं रहना। तो ग्रहों ने कहा कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रावण इतना शक्तिशाली है, उसने इस तरह से हमको पकड़ के रखा है उसके पैरों के नीचे कि हम हिल भी नहीं सकते हैं। परंतु उनमें से केवल शनि ने कहा, मैं तैयार हूं कुछ करने के लिए, परंतु इसके लिए आपको ऐसी कोई व्यवस्था करनी होगी जिसके द्वारा मैं रावण का मुख देख सकूं। फिर ये शनि दशा जब आएगी, शनि दृष्टि जब आएगी उसके ऊपर, तब उसके जीवन में सारे कष्ट शुद्ध हो जाएंगे। अब ऐसे कैसे व्यवस्था कर सकेंगे कि शनि की दृष्टि रावण के मुख पर पड़े, तो देवलोक देवताओं को समझ में नहीं आया। तो उन्होंने जाके नारद जी से निवेदन किया कि आप कुछ करिए, आपको तो पता है कि नारद जी अवश्य उस समय आते हैं जहां भगवान का कोई कार्य संपन्न करना होता है, जब भगवान के लिए कुछ गड़बड़ करनी होती है, भगवान के आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए, भगवान के उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए, तो नारद जी वहां चले आते हैं। और कई बार नारद जी के कार्यों को साधारण लोग ठीक से नहीं समझते हैं, उनको गलत समझते हैं। ऐसे भी कई लोग हैं जो नारद जी का उपहास भी उड़ाते हैं और कभी कुछ गलत कुछ कह देते हैं नारद जी के प्रति। वो नहीं जानते हैं कि नारद कितने बड़े संत हैं, कितने बड़े भक्त हैं भगवान के, और नारद मुनि जो भी कुछ करते हैं भगवान के इच्छा के अनुसार ही करते हैं, ताकि भगवान के उद्देश्य की पूर्ति शीघ्रातिशीघ्र हो, इसलिए नारद मुनि कुछ न कुछ ऐसे उल्टा पुल्टा कुछ कर बैठते हैं। साधारण लोगों को उल्टा पुल्टा लगता है, परंतु वास्तव में भगवान प्रसन्न होते हैं उनसे। तो श्री कृष्ण के जन्म के आदि भी नारद जी ने ऐसे ही जाके कंस को कहा था ना, आपको याद होगा कि जब कंस ने एक के बाद एक पहले पुत्र को छोड़ दिया और कहा कि नहीं, ये आखिर ये बच्चा तो मेरे मृत्यु का कारण नहीं होगा, भविष्यवाणी ये हुई थी कि मेरे बहन के आठवां जो पुत्र है वो मेरे मृत्यु का कारण बनेगा, और ये तो केवल पहला पुत्र है। और इतने ईमानदारी से वसुदेव ने आके इस पुत्र को मेरे हवाले किया है, तो मेरे ये वसुदेव के ऊपर मैं भरोसा कर सकता हूँ। तो उन्होंने बच्चे को वापस कर दिया। तो कंस यदि अच्छा आदमी बन जाए तो सारा गड़बड़ हो जाएगा, वैसे तो अच्छा आदमी नहीं बन सकता था। वैसे असुरी वृत्ति या असुर की बुद्धि ऐसे होती है कि भरोसा नहीं किया जा सकता। असुर वृत्ति के लोग कभी कभी अचानक अच्छे थोड़े समय के लिए हो जाते हैं, लेकिन उनका जो स्वभाव रहता है वो इतनी आसानी से बदलता नहीं है। तो वसुदेव इस बात को जानते थे कि चलो श्री इस बच्चे को तो लौटा दिया,
लेकिन कल क्या ये करेगा ये कुछ कह नहीं सकते। तो नारद जी ने देखा कि ये क्या हो गया, और वैसे भी छह बच्चे जो देवकी के छह बच्चे होने थे उनकी हत्या के पीछे भी एक कारण था और ये सब होना था। तो नारद जी ने जाके फिर कंस से कहा, अरे कंस क्या कह रहे हो, क्या कर रहे हो, तो ये आठवां पुत्र तुम्हारे हत्या का कारण बनेगा, परंतु पहले यहां से आठवां या यहां से आठवां ये पता नहीं, इस ओर से एक दो तीन गणना कहां से शुरू करते हो, यहां से शुरू करोगे तो ये पहला, यहां से गणना करोगे तो ये पहला, तो ये आठवां भी हो सकता है, अंत से आठवें पुत्र से गिनती करो तो ये आठवां पुत्र हो गया। इसलिए तो फिर कंस को पता, हाँ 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 ऐसे ही होगा, तो सारे बच्चों की हत्या कंस ने करना शुरू कर दिया। परंतु उनकी इच्छा ये थी नारद जी की कि भगवान श्री कृष्ण जल्दी से प्रकट हो जाएं। तो खैर नारद जी भी अभी गए और रावण के सामने आए। अरे रावण, आप इतने बड़े राक्षस हो, जब आपके शत्रुओं का दमन करते हो तो पूरी तरह से उनकी जो हार है उसमें आनंद लेना चाहिए, जब अपने शत्रुओं को कुचल देते हो अपने पैरों के तले तो उनका दुखी चेहरा तो देखना चाहिए ना, तब तुमको ज्यादा आनंद मिलेगा कि देखो मैंने मेरे शत्रुओं को किस तरह से दबा के रखा है, कैसे उनको मैं कष्ट पहुंचा रहा हूं। तो कोई व्यक्ति जब कष्ट में होता है तो उसके चेहरे पे दिखाई पड़ता है ना, तो अभी तुम उनके पीठ के ऊपर अपने विजय का चिन्ह डालने वाले हो, तो यदि उनको घुमा दो और उनके वक्षस्थल पे ये लगा दो ये चिन्ह, और उनके चेहरे के ऊपर जो कष्ट होगा उसको देखोगे तो तुमको कितना आनंद आएगा इसमें। तो रावण ने सोचा सही बात है, ऐसे जी ये सब मेरे शत्रु हैं इसलिए ऐसे ही करूंगा, नारद जी बहुत अच्छी सलाह आपने मुझे दी तो मैं ऐसे ही करूंगा। तो फिर ग्रहों को पलटा दिया और फिर उनके वक्षस्थल में चिन्ह डालना शुरू कर दिया। और जब शनि की बारी आई तो शनि के ऊपर विजय चिन्ह डालते समय तो शनि ने रावण का मुख देख लिया, और जब रावण का मुख देख लिया तो उस समय से रावण के जीवन में कष्ट शुरू हो गए। अब आपको याद होगा कि कल हम ये चर्चा कर रहे थे कि तरह तरह के लोग शनि दशा को अलग अलग दृष्टि से देखते हैं। जो लोग पहले तो ये बात है कि कई ऐसे लोग हैं जो इन चीजों में विश्वास ही नहीं करते, न कर्म सिद्धांत में विश्वास करते हैं, न देवताओं में विश्वास करते हैं, न भगवान में विश्वास करते हैं, तो उनके लिए कोई फर्क ही नहीं पड़ता, उनका जीवन तो शुरुआत से अंत तक नरक के समान ही है, तो चलिए उनकी बात अलग रखते हैं। परंतु जो इन चीजों को मानते हैं उनमें से एक ऐसे लोग हैं जो शायद जान भी लेते हो कि ये साढ़े साथी है, या जो लोग ऐसे चीजों में विश्वास नहीं करते जब उनके जीवन में कष्ट आते हैं, यदि वो पुण्यवान न हो तो तरह तरह के गलत काम करते हैं या फिर आत्महत्या कर देते हैं इत्यादि, निराश होकर उस दुख को उस कष्ट को सहन नहीं कर पाते हैं। दूसरे श्रेणी में ऐसे लोग होते हैं जो पुण्यवान होते हैं, थोड़े बहुत धार्मिक होते हैं, परंतु उनको भगवत ज्ञान स्पष्ट नहीं है मन में, तो वो कोई कर्मकांड के कोई विधि विधानों का प्रयोग करते हैं, चलो साढ़े साथी से मुक्त होने के प्रभाव से मुक्त होने के लिए इस देवी की पूजा करो, उस देवता की पूजा करो, कुछ ऐसे करो, उपाय कुछ ढूंढो, परिहार कुछ ढूंढो, तो इसके पीछे लगे रहते हैं। उनको वैसे भक्ति के प्रति ज्ञान में रुचि नहीं है, ना ही उनको कोई ज्ञान होता है, तो उनकी भी भावना ये होती है, हालांकि थोड़े पुण्य लोग पुण्यता होती है उनके अंदर, फिर भी उनमें ये ज्ञान नहीं होता है कि जीवन का लक्ष्य क्या है। मनुष्य जीवन एक अनमोल भेंट है भगवान की, जिसमें हम भगवान की भक्ति कर सकते हैं और अपने जीवन को सफल बना सकते हैं, इस जन्म मृत्यु के चक्कर से छूटकर फिर हम भगवान के धाम में जा सकते हैं, सदैव उनके सानिध्य में रह सकते हैं,
तो ये सब चीजें लोगों को नहीं मालूम, तो इसलिए वो ऐसे चीजों में अपना समय व्यर्थ गवाते हैं। और जब भक्त लोग इस बात को सुनते हैं कि मेरे जीवन में साढ़े साथी अब आ गई या आने वाली है, तो वो डरते नहीं हैं, घबराते नहीं हैं। वो जानते हैं कि वास्तव में वो तो भगवान के शरण में आ गए हैं, तो जो भी मेरे जीवन में कष्ट आने वाला है, ये साढ़े साथी वगैरह है क्या? यदि मेरे ग्रह में, ये मेरे पत्रिका में कोई ऐसे ग्रह ऐसे भाव में आ गए हैं जो कि मुझे बहुत कष्ट पहुंचाएंगे, तो ये तो अपने आप नहीं हो रहा है ना, ये भी तो मेरे अपने पूर्वकृत कर्मों के आधार पर ही हो रहा है। मैंने कोई पूर्व कोई पाप किए होंगे किसी पिछले जन्म में, इसलिए उन कर्मों का फल मुझे अब मिल रहा है। और ये जो हमारी पत्रिका आदि है, ये हमारे दुखों का मूल कारण नहीं है, ये केवल एक संकेत है, ये केवल एक चित्र है जिससे हमें पता चलता है कि हमारे पूर्व कृत कर्म कैसे हैं और उनका फल कैसे हमें मिलेगा। ये हमारे देव जो ग्रह हैं, देव हैं, ये हमारे कर्म को बनाते नहीं हैं, केवल दिखलाते हैं कि हमारे कर्मों के फल कैसे होंगे, कब आएंगे, कैसे आएंगे। तो इसलिए भक्त सोचता है कि मुझे कि आवाज क्यों बार बार बदल रही है इसमें। तो भक्त लोग सोचते हैं, जो श्रद्धालु भक्त होते हैं वो सोचते हैं, अभी मैं इसके निवारण के लिए तरह तरह के जो कष्ट आ रहे हैं, पत्रिका में लिखा ये दोष है, वो दोष है, पुत्र दोष, सर्प दोष, ये दोष, शनि दोष, कितने सारे दोष है। तो जो भक्त होते हैं वो श्रीमद् भागवत की बात को याद करते हैं, कलो दोष मुक्त संग परम व्रजेत। सुखदेव गोस्वामी नारद मुनि से कहते हैं, क्षमा कीजिए, राजा परीक्षित से कहते हैं कि हे राजन, ये कलयुग जो है ये दोषों का सागर है, और इससे मुक्त, इस कलयुग में एक ही अच्छा गुण है जो बहुत महान है, और वो है भगवान श्री कृष्ण के पवित्र नामों का, गुणों का, लीलाओं का कीर्तन। तो जो भगवान कृष्ण के आश्रय लेता है और उनके नाम संकीर्तन आदि करता है, तो वो संसार से मुक्त होकर भगवान के धाम में जा सकता है। तो भगवान के श्रद्धालु भक्त इस चीज को भली भांति जानते हैं, इसलिए जीवन में साढ़े साथी आए या कोई भी दोष आए, ये दोष वो दोष, ये कलयुग दोषों से भरा है, दोषों का सागर है। आज शनि दोष है तो कल कोई दूसरा दोष होगा और कोई तीसरा दोष होगा, दोष के बाद दोष हमारे जीवन में आएंगे, तो क्यों हमें विचलित होना है? तो जो भी कष्ट आएंगे उनका सामना कर लेना चाहिए, परंतु किस भावना से? इस भावना से जैसे ब्रह्मा जी ने कहा, तत्तेनुकंपां सुसमीक्षमाणो भुंजान एवात्म कृतम विपाकम हृद्वाग पूर्भिर विदथन नमस्ते जीवेत यो मुक्ति पदे सदाय भाक। ब्रह्मा जी भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करते हैं, ये ब्रह्म विमोहन लीला के बाद है। वो कहते हैं कि हे श्री कृष्ण, जो व्यक्ति अपने दुखों को सहन करते हैं, जीवन में अपने जो कष्ट आते हैं उनको सहन करते हैं, इस दृष्टि से, इस विचार से कि ये तो सब मेरे ही पूर्वकृत कर्मों के फल हैं, इसलिए किसी दूसरे व्यक्ति को मैं दोषी नहीं ठहरा सकता। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। जब हमारे जीवन में कष्ट आते हैं, कोई संकट आते हैं, तो हम हमेशा देखते हैं कि कौन इसके लिए जिम्मेदार है, और उस व्यक्ति को दोषी ठहराना चाहते हैं, दूसरों को दोष देते हैं, ये इसके कारण मेरे जीवन में ऐसे हुआ, उसके कारण मेरे जीवन में ऐसे हुआ, और फिर हमारे मन में उस व्यक्ति के प्रति कोई द्वेष या घृणा इत्यादि सब उत्पन्न होने लगती है, वैर की भावना होने लगती है, फिर बदला लेने की इच्छा होती है, तो हमारी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, मन बिल्कुल अशांत हो जाता है। परंतु ब्रह्मा जी समझाते हैं कि देखो, ये अपने ही कर्मों के फल है,
कभी कभी ऐसे हो जाता है मुख के अंदर ही अपने गाल के अंदर के भाग को हम काट देते हैं, जीभ को काट देते हैं। भोजन ले रहे होते हैं तो क्या भोजन पकाने वाले को दोष दे सकते हैं? अरे आपके कारण देखो मेरा जीभ कट गया, वो बेचारा क्या करे, हमने तो अपनी जीभ काट ली, तो दूसरों को दोष देने से क्या होगा? तो ब्रह्मा जी कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने जीवन में जो भी संकट आते हैं उनको इस भावना से, इस विचार से सहन करता है कि ये मेरी ही पूर्वकृत गलतियां हैं, तो दूसरों को दोषी नहीं ठहराना चाहिए। और साथ साथ जब हम ये इन कष्टों को सहन करते हैं, हमारे मन में क्या होनी चाहिए, क्या भावना होनी चाहिए? भगवान की कृपा या अनुकंपा की प्रतीक्षा हमें धीरज रख के करना चाहिए कि ठीक है भगवान, मेरे जीवन में ये सारे कष्ट आ रहे हैं, मैंने ही बहुत सारे पाप किए थे पूर्व जन्मों में, उनका फल अब मुझे मिल रहा है, तो बस इनको मैं सहन करूंगा और आपकी कृपा की मैं प्रतीक्षा करूंगा। जब आप ठीक समझे, आप मेरे जीवन में आप मेरे ऊपर कृपा कर सकते हैं। परंतु ऐसे भगवान की कृपा की प्रतीक्षा करते करते ऐसा जो श्रद्धालु भक्त होता है वो आलसी नहीं बन जाता या किसी भौतिक कार्य में नहीं लग जाता, वो भगवान की भक्ति और सुदृढ़ रूप से करता है। हृदय वाग वपुहु, अपने हृदय से, अपने वाणी से और अपने शरीर से, अपने इंद्रियों से वो भगवान को नमस्कार करता है। हृदय वाग वपुहु भी विदधन नमस्ते, भगवान को नमस्कार करने का अर्थ है कि भगवान की सेवा में रत रहता है, अपने वाणी से, अपने शरीर से, अपने मन से भगवान की सेवा में अपने आप को लगा देता है। जीवेत यो, यह जो व्यक्ति इस तरह से जीता है हे कृष्ण, मुक्ति पदे सदाय भाग, वो मुक्ति पद का अधिकारी व्यक्ति हो जाता है, जो इस संसार के चक्र से छूटकर भगवान के धाम में जाने के लिए एक अधिकारी व्यक्ति हो जाता है। दाय भाग, जिस प्रकार से संतान अपने माता पिता के संपत्ति को स्वाभाविक रूप से प्राप्त कर लेंगे जब उनके माता पिता का देहांत हो जाता है, तो उनकी संपत्ति अपने आप बच्चों को पास आ जाएगी, यह है दाय भाग सिद्धांत मनु द्वारा। तो उसी प्रकार से जो भक्त श्रद्धालु रहता है, कष्टों के समय भी हाय हाय करके ग्रह दोष, ये दोष, वो दोष, शनि दोष, शनि को करना कुछ, उनको शांत करने का प्रयास करना, राहु को कुछ करना, इसके पीछे भागता नहीं है। अपना मूल्यवान मनुष्य जीवन का समय इन चीजों में व्यर्थ नहीं गंवाता है और जाके केवल भगवान की भक्ति करता है, तो वो व्यक्ति निश्चित ही इन कष्टों से सदैव मुक्ति प्राप्त करने का पात्र व्यक्ति है, योग्य व्यक्ति है, अधिकारी व्यक्ति है। क्योंकि देखिए, यदि हमने इस समय जो हमारे साढ़े साती चल रही है, जो कष्ट हो रहे हैं, किसी न किसी तरह से इनका प्रतिकार हमने किया, तरह तरह के परिहार हैं, हमने उसको उनको कर भी लिया, परंतु तो आगे चल के और कठिनाई होगी, दूसरी बार एक साढ़े साथी आ जाएगा और उसके पहले भी तरह तरह के कष्ट और आते रहेंगे जीवन में। इसीलिए तो हम बारंबार जन्म मृत्यु के चक्र में फंसे हुए हैं। अब मनुष्य जीवन में आके हमें हमेशा के लिए एक ऐसा उपाय ढूंढना है जिसके द्वारा हमें साढ़े साथी कोई भी ऐसे कष्ट आए ही नहीं, भौतिक देह ही नहीं हमें मिले, और ये एकमात्र उपाय है भगवान की भक्ति। तो भक्त को चाहिए कि इन चीजों से ज्यादा विचलित न हो। ठीक है, जान ले कि अब आने वाली है, ऐसे हमारी दशा है तो कष्ट थोड़े ज्यादा बढ़ेंगे शायद, लेकिन जैसे हम पहले बता रहे थे, जो भगवान के भक्त होते हैं ऐसे अवस्था को जो कि साधारण दृष्टि से प्रतिकूल है उसको अनुकूल परिस्थिति में बदल देते हैं, क्योंकि इन कष्टों से वो प्रेरणा प्राप्त करते हैं भगवान के और सुदृढ़ रूप से शरण ग्रहण करने के लिए। तो और तीव्रता से भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान के नामों का संकीर्तन आदि करते हैं। तो इसी तरह से
हम में से कई लोगों के जीवन में ऐसे कुछ आया होगा, किसी ने कहा होगा, बहुत कष्ट जीवन में आते हैं और फिर जहां जाते हैं लोग कहते हैं कोई जादू टोना कर रहा है आपके ऊपर, कोई काला जादू कर रहा है। अरे हरेक के पर हरेक दुनिया में सभी लोग जादू तो नहीं करते बैठते हैं क्या? ऐसे नहीं है तो क्यों व्यर्थ ही सब काला जादू कर रहे हैं? कोई ये किसी ने कुछ तंत्र विद्या कर दिया आपके ऊपर, तांत्रिक ने कुछ कर दिया। जिस तरह से भक्त लोग हमारे पास आते हैं इन चीजों की बात करते हुए, ऐसे लगता है कि सारे दुनिया में लोगों को कोई काम ही नहीं है, केवल ये तांत्रिक के पास जाना ये सब करना है। ऐसा तो नहीं है ना। हो सकता है कहीं कोई हो रहा हो, एक कहीं एक किसी दुगले दुगले कोई चीज इसमें हो सकता है, परंतु ऐसा नहीं कि हर हर बार हर व्यक्ति के साथ यही हो रहा है। आखिर समझना चाहिए कि हमने कोई कर्म किए हैं, फल मिल रहा है, ठीक है भाई, इसके माध्यम से आया हो, उसके माध्यम से आया हो, लेकिन हमने ही किए हैं तो चलो अभी भक्ति और तीव्रता से करें। तो शनि दशा, ये दशा, वो दशा से हमें इतना डरना नहीं चाहिए और अपने भक्ति को और सुदृढ़ करना चाहिए। तो खैर, अभी शनि ने अपनी दृष्टि दृष्टिपात किया रावण के मुख से के ऊपर, तो रावण के ऊपर जैसे ही दृष्टिपात हुआ तो उसके कष्ट शुरू हो गए। तो रावण को पता चला कि मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है। फिर तो शनि दशा, ये ऐसे क्या होता है, इसका असर क्या पड़ता है? असर ये होता है कि व्यक्ति की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। जब बुद्धि भ्रष्ट होती है तो ऐसे वो गलत काम कर बैठता है जो शायद वो अपने सही मानसिक स्थिति में नहीं करता। अब जबकि बुद्धि भ्रष्ट हो गई है ये काल, ये ग्रहों के प्रभाव आदि से, तो कोई गलत काम करता है। तो रावण ने एक के बाद एक गलत काम करना शुरू कर दिया, और जैसे व्यक्ति एक गलत काम करता है फिर दूसरे गलत काम करने के लिए फिर उसके अंदर, उसके हृदय के अंदर जो एक रुकावट सी होती है वो कम होते जाती है। हिचकिचाहट जो होती है गलत काम करने में वो भी कम हो जाती है। तो जितने ज्यादा हम गलत काम करें एक के बाद एक के बाद एक, हम और प्रेरित होते हैं और साहस बढ़ता है उन चीजों को करने के लिए। इसलिए रावण फिर एक के बाद एक के बाद एक ऐसे गलत काम करता गया और उसे एक के बाद एक शाप भी मिलते गए, और अंततः सीता देवी का अपहरण करने की जो उसे दुर्बुद्धि आ गई वो भी इस प्रभाव से आई, और सीता देवी का फिर अपहरण करके ले गया रावण, और फिर तो हम कथा जानते हैं क्या हुआ। तो खैर, जब रावण को पता चला कि शनि का दृष्टिपात मेरे मुख पे हुआ है इसलिए मेरे जीवन में कष्ट इसकी वजह से हो गए हैं, तो गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करके उसे एक ऐसे कमरे में बंद कर दिया जहां कोई खिड़की ना हो, केवल दरवाजे, केवल चार दीवारें हो। तो रावण का उद्देश्य था कि शनि किसी के चेहरे को नहीं देखे, जब चेहरे को देखता है तो बेचारे उस व्यक्ति के जीवन में कष्ट आ जाता है। तो बहुत सालों तक बेचारे शनि वहां बने रहे। अब शनि का क्या दोष है कि वो तो उनका कार्य है, उनका कर्तव्य है, भगवान ने उनको नियुक्त किया है ये सब करने के लिए। जैसे कोई गुनहगार होता है वो किसी जेल में जाता है तो अपने दुख के लिए वो क्या जो पुलिस अधिकारी है जो जेल का देखभाल करता है उसको दोषी ठहरा सकते हैं क्या? वो तो बेचारे ईमानदार आदमी है, पुलिस का कोई अधिकारी व्यक्ति है, वो अपना काम कर रहा है, अपना निहित कार्य कर रहा है। उसी प्रकार से जितने भी ये ग्रह है, ग्रह के देवता हैं और अन्य देवता हैं, वो सब अपने अपने निहित कार्य कर रहे हैं, वो भगवान के भी अधिकारी व्यक्ति हैं। तो खैर, कई सालों तक शनि उस कमरे में बंद रहे। बहुत सालों बाद फिर रावण ने सीता देवी का अपहरण किया और फिर ढूंढते रहे श्री राम और श्री लक्ष्मण सीता देवी को। अंततः हनुमान जी महेंद्र पर्वत के ऊपर से संपाति के द्वारा ज्ञान प्राप्त करके सोची यहाँ सीता देवी वहां पर लंका में है अशोक वाटिका में, तो समुद्र पे पार करके छलांग मार के वो लंका पहुंच गए। जब लंका पहुंचे तो वहां सीता देवी का दर्शन करके
उनको श्री राम की जो अंगूठी वगैरह है देके, श्री राम का संदेश देके, सीता देवी से उन्होंने निवेदन किया कि आप मेरे पास आइए, मैं आपको कंधे पे बिठा के समुद्र पार करके श्री राम के पास ले जाता हूँ। परंतु राम ने, सीता देवी ने कहा कि नहीं, वो लंबा प्रसंग है खैर, परंतु कहने का मतलब है कि जब हनुमान जी यहाँ वहां युद्ध कर रहे थे, तहस नहस कर रहे थे लंका का, तो उन्होंने एक कमरे से वो रोने की आवाज सुनी, तो अरे यह कौन रो रहा है, कौन जोर जोर से चीख रहा है, तो जाके देखा, कमरा खोला तो वहां शनि है, क्योंकि शनि इतने साल पहले से बंद थे वहां पे उस कमरे में, तो रावण ने उनको बचा दिया। तो शनि तो बहुत आभार व्यक्त कर रहे थे हनुमान जी के कि मैं बहुत ही कृतज्ञ हूं आपका कि आपने मुझे बचा लिया यहां से। परंतु अब ये करते करते उन्होंने हनुमान का मुख देख लिया, तो हनुमान का मुख देखा तो शनि को पता चला कि अब हनुमान के ऊपर संकट आने वाले हैं। तो उन्होंने कहा कि देखो, आपने मेरी रक्षा की, मुझे बचाया, मैं आपका बहुत आभारी हूं, लेकिन क्या करें, यह प्रकृति का नियम है, भगवान ने कुछ ऐसे बनाया है कि मैं जिसके ऊपर जिसके ऊपर दृष्टिपात करता हूं उसके जीवन में संकट आ जाता है। अब ये मेरे हाथ में भी नहीं है, क्या करें, तो आपके जीवन में भी अभी कष्ट आने वाले हैं। तो हनुमान ने कहा कि मेरे जीवन में कौन से कष्ट आने वाले हैं? तो शनि ने कहा कि आपके जीवन में ये कष्ट आएंगे कि आप पत्नी से दूर हो जाओगे, बच्चों से दूर हो जाओगे, अपने घर से दूर जाओगे, इधर उधर दुखद अवस्था में भटकते रहोगे। तो हनुमान जी खुश हो गए। हनुमान जी ने कहा, देखो मैं ब्रह्मचारी हूं, बच बाल ब्रह्मचारी हूं, मेरी कोई पत्नी नहीं है, मेरा कोई घर नहीं है, मेरे कोई बच्चे नहीं है, कुछ नहीं है। और जहां तक मेरे घर का प्रश्न है कि मैं, घर ही मेरा नहीं रहेगा, मेरा घर तो है श्री राम के चरण कमल, भगवान श्री रामचंद्र के चरण ही मेरा निवास स्थान है, तो मुझे कोई परवाह नहीं है, जो भी कष्ट आए आए, मैं तो श्री राम की सेवा में लगा हूं। तो शनि ने कहा कि मुझे आपके सर पे बैठना होगा, क्योंकि मैं जिस व्यक्ति के ऊपर दृष्टिपात करता हूं, उसका मुख देखता हूं, तो उसके सर के ऊपर जाके मुझे बैठना पड़ता है। हनुमान का ने कहा, ठीक है बैठ जाओ भाई, बैठना है तो बैठो। और हनुमान आगे गए, इधर उधर युद्ध कर रहे थे। युद्ध करने के लिए बड़े बड़े जो पत्थर होते हैं उनको भी वो तोड़ रहे थे, कभी कभी हाथ से तोड़ते थे, कभी अपने सर से तोड़ देते थे, कभी कभी अस्त्र भी लग जाते थे जो राक्षस छोड़ रहे थे। ये सब शनि को लग रहे थे, कभी पत्थर लग रहे हैं, कभी बड़ा कोई पहाड़ लग रहा है, कभी अस्त्र लग रहा है। शनि बेचारे कि क्या खूब सोच रहे, कहां आ गया मैं, कहां किसके सर के ऊपर मैं आ गया। अब इतना दर्द हो रहा था शनि को कि शनि को हनुमान जी का सर छोड़ना ही पड़ा। फिर शनि समझ गए कि ये व्यक्ति, इस व्यक्ति के ऊपर मेरा प्रभाव नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ सकता है, क्योंकि ये राम का इतना बड़ा भक्त है कि राम द्वारा सुरक्षित है ये, इसलिए इसके इनके ऊपर कुछ नहीं होना है। तो फिर शनि ने जाकर हनुमान से कहा कि अरे देखिए, अभी आज से मैं ये घोषणा करता हूं कि मेरे दृष्टि का प्रभाव या मेरे किसी आपके जन्म पत्री आदि के ऊपर जो प्रभाव है वो बिल्कुल नहीं होगा, आप मेरे प्रभाव से सदा मुक्त रहेंगे, मैं आपके ऊपर बहुत प्रसन्न हूं क्योंकि मेरी आपने मेरी रक्षा की है, तो बताइए मैं आपको क्या वरदान दे सकता हूं। तो फिर हनुमान ने कहा, एक वरदान आप दे सकते हैं कि जो मेरे भक्त होंगे, मेरे जो उपासक होंगे, उनको भी आप आपके प्रभाव से मुक्त कर देना। तो फिर शनि ने कहा, ठीक है, इसलिए आज हम देखते हैं कि जो हिंदू लोग कर्मकांड करते हैं कभी कभी, वो लोग शनिवार के दिन हनुमान के मंदिर में जाते हैं। हाँ, क्यों जाते हैं? क्योंकि हनुमान का शनिवार जो होता है ये शनि का दिन होता है, शनि का प्रभाव, उस समय हनुमान के पास गए तो शनि का प्रभाव नहीं आएगा, तो इसलिए वो सब जाते हैं शनिवार को हनुमान मंदिर में, लेकिन रविवार को कहीं और जाते हैं, मंगलवार को इनके वहां जाते हैं, बुधवार को उनके वहां जाते हैं,
इस तरह से हर दिन अलग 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 स्थानों में जाके नमस्कार करते, रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए, क्यों इतना समय यहां वहां करना। देखिए, एक दिन शनि का वार है, दूसरे दिन रवि का वार है, तीसरे दिन सोम का वार है, ऐसे सातों सात दिन किसी न किसी का वार है। परंतु भक्तों के दृष्टि से देखा जाए तो हर एक दिन कृष्ण वार है और राम वार है। वार मतलब वासर, संस्कृत में शब्द वासर अर्थात दिवस। तो विशेष रूप से एकादशी है, इसको हरि वासर कहते हैं, हरि हरि वार एकादशी। खाल विशेष रूप से भगवान कृष्ण या श्री राम की सेवा उस दिन करनी चाहिए। परंतु वैसे देखा जाए तो भगवान के भक्तों के लिए प्रत्येक दिन भगवान का दिन है। तो इसलिए चाहे सोमवार हो, शनिवार हो, कोई भी दिन हो, भगवान की सेवा करनी चाहिए। एक बार हम कहीं गए थे तो एक व्यक्ति हमसे पूछ रहे थे कि वैसे हम लोग मंगलवार दिन गणेश के यहाँ जाते हैं, इस दिन वहां जाते हैं, इस दिन यहाँ जाते हैं, तो ये हरे कृष्ण महामंत्र बोलने के लिए आप बोल रहे हैं, तो ये कौन से दिन करना चाहिए, सबसे अच्छा दिन कौन सा है, तब इनको क्या समझाएं। तो हमने कहा, देखिए सोमवार सबसे अच्छा दिन है, लेकिन उतना ही अच्छा मंगलवार और उतना ही अच्छा है बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। इसलिए सातों दिन पे आपको हरे कृष्ण महामंत्र करना चाहिए, कोई एक दिन खास नहीं है। हाँ, एकादशी का दिन होता है ऐसे। तो खैर, अब जो लोग भगवान की भक्ति करते हैं उनके लिए वारों की कोई समस्या नहीं, हर वार भगवान का वार है, हर दिन भगवान की भक्ति करने का समय है, दिवस है। इसलिए हमें भगवान की भक्ति प्रतिदिन करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि जब देवताओं की उपासना होती है तो इस दिन पे इस देवता की उपासना, दूसरे दिन पर नहीं। हमारे लिए ऐसा नहीं, हमारे लिए प्रत्येक दिन पर भगवान कृष्ण, भगवान श्री राम आदि की भक्ति चलती है और इसमें कोई स्वार्थ नहीं होता है। अब और एक बात कहना आवश्यक है इस संदर्भ में कि हनुमान जो है वो कोई साधारण देवता नहीं है, वो भगवान के शुद्ध भक्त हैं। और जब वो संसार में आते हैं तो वो भक्त के रूप में ही आते हैं। अब आप पूछेंगे कि क्या जो देवतागण हैं क्या वो भगवान के भक्त नहीं हैं? वो भी अवश्य भगवान के भक्त हैं, परंतु वो उनके जो निहित कार्य होते हैं वो ऐसे होते हैं जो संसार से जुड़े हुए होते हैं। जैसे कोई इंद्र हैं, वो वर्षा के देव हैं, सूर्य हैं, वो अग्नि और प्रकाश के, उष्णता और प्रकाश के देव हैं, अग्निदेव हैं, वो अग्नि के देव हैं इत्यादि। तो इनके कोई ब्रह्मांड के व्यवस्थापन में भी उनकी कोई सेवाएं होती हैं, कोई भूमिका होती है। अपने दफ्तर के रूप में वो लोग ये सब देवताओं का काम करते हैं, लेकिन अपने निजी जीवन में, अपने व्यक्तिगत जीवन में वो भगवान के भक्त हैं। जैसे मान लीजिए कोई भक्त है, यहाँ राधा गोकुलानंद मंदिर का भक्त है, वो किसी एक दफ्तर में एक अधिकारी व्यक्ति है, तो वहां जाते हैं, वो सब दस्तखत करते हैं, अपना व्यवसाय करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, वो उनका दफ्तरी स्वरूप है, परंतु व्यक्तिगत रूप से वो भक्त हैं। आप उसी व्यक्ति को दफ्तर में मिलेंगे कोई व्यवसाय के बारे में तो एक तरह से बात करेंगे, जब आप उसके पास ही घर में आएंगे, मंदिर में आएंगे, तो वो भक्त की तरह बात करेंगे। तो जो देवताओं के उपासक होते हैं वो उनके दफ्तरी स्वरूप को की पूजा करते हैं, तो इसलिए वो दफ्तर की भाषा होती है उनके बीच में। दफ्तर की भाषा कैसी होती है? लेन देन की बात होती है। जब व्यवसाय होता है तो लेन देन ही होता है ना, तो आप किस कीमत में हमको ये बेचने के लिए तैयार हैं, हम इसके नहीं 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 इतना नहीं, हमको इतना चाहिए, तो ऐसे सब होता है। लेकिन जब आप उसी व्यक्ति को उनके घर में जाएं या मिलें या मंदिर में आके मिले, भक्ति की बातें करें, तो फिर कोई लेन देन की बात नहीं होती है, केवल भक्ति की बात होती है। तो अधिकतर जो लोग देवताओं की उपासना करते हैं भौतिक जगत में, वो इस दृष्टि से देखते हैं देवताओं को कि मानो
ये दफ्तर के हैं ब्रह्मांड के व्यवस्थापन में, ये इनके साथ हम व्यवसाय करेंगे, ये हमारे हमारी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति करेंगे, ये है कर्मकांड विधि। ऐसे धर्मशास्त्र अनेक हैं जिनमें बताया हुआ है कि हमें क्या क्या करना चाहिए, कौन सी भौतिक इच्छा की पूर्णता के लिए हमें कौन सी विधि का प्रयोग करना चाहिए, कौन सी देवता की पूजा करनी चाहिए। तो यद्यपि ये देवतागण भक्त हैं, परंतु हमारे हमारे जो दृष्टिकोण है, हमारा दृष्टिकोण या हमारा हम जिस भाव से उनके पास जाते हैं, वो भक्तों का भाव नहीं है, इसलिए वो भक्त की तरह भी उनके उपासकों के साथ में व्यवहार नहीं करते हैं। परंतु यदि कोई कृष्ण भक्त या राम भक्त वो देवताओं के पास जाए, व्यवसाय की बुद्धि से नहीं, ये सोच के कि ये तो भगवान के भक्त हैं, और जाकर उनसे कहे कि मेरी भगवान में भक्ति बढ़ा दीजिए आप, तब ये देवतागण भी बहुत प्रसन्न हो जाएंगे, फिर आशीर्वाद देंगे, वरदान देंगे। तो हनुमान जी जो हैं, ये भगवान के शुद्ध भक्त हैं, महान भक्त हैं। जो देवतागण हैं उनमें से कई ऐसे देवगण होते हैं, भक्त होते हुए भी वो मिश्र भक्त हैं, पूरी तरह से शुद्ध भक्त नहीं है। जैसे इंद्र के बारे में हम देखते हैं कितनी बड़ी समस्या हुई गोवर्धन लीला के समय। इंद्रदेव ने इतना क्रोध अपना दिखाया, अपनी ईर्ष्या दिखाई, हालांकि वो कृष्ण भक्त हैं। कृष्ण भक्त होते हुए भी जब किसी को ऊंचा पद मिलता है, ऐश्वर्य मिलता है, तो उसकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। तो सारे देवतागण भक्त होते हुए भी शुद्ध भक्त नहीं है, गिने चुने उनमें से शुद्ध भक्त हैं। परंतु हनुमान को एक देवता की श्रेणी में नहीं मानना चाहिए, हनुमान जी केवल भगवान के शुद्ध भक्त हैं बस। परंतु यदि कोई जाके हनुमान को उस दृष्टि से देखे जैसे वो दूसरे देवताओं को देखते हैं, कर्मकांड की दृष्टि से, कि हनुमान हम शनिवार के दिन आपकी पूजा करेंगे, शनि दशा से हमें मुक्त कर दीजिए, तो हनुमान भले कर भी दे लेकिन वो खुश नहीं होते हैं। हनुमान जी के पास जाने का सही उद्देश्य होना चाहिए कि हे हनुमान, कृपया हमें श्री राम के चरण में आश्रय प्रदान कीजिए और आपके चरण में सेवा प्रदान कीजिए, क्योंकि आप भगवान श्री राम के महान भक्त हैं, मेरे हृदय में कोई भक्ति नहीं है, तो मुझे ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि मेरे हृदय में भी भगवान के प्रति प्रेम उत्पन्न हो जाए, ऐसे मेरे ऊपर आशीर्वाद करें कि मेरे जीवन में जो भी संकट हैं वो मुझे आपके चरण में, आपके पदचिन्हों में चलने के लिए प्रेरित करें, मुझे ऐसी विद्या दीजिए, आप बड़े विद्वान हैं, मुझे ऐसे भक्ति के संबंध में विद्या दीजिए, ऐसे बुद्धि दीजिए जिसके द्वारा मैं केवल भगवान की भक्ति करूं और भगवान की भक्ति के अतिरिक्त कुछ नहीं करूं। इस भाव से यदि हम हनुमान जी के पास जा रहे हैं, शनिवार को, मंगलवार को, कोई भी दिन की ना हो, तब वो ठीक है। परंतु अन्यथा हनुमान को ऐसे ही साधारण देवता समझ के उनके साथ व्यवसाय करने जाना कि मैं पूजा करूंगा और इसके बदले में आप शनि दशा को उतार दीजिए, ये सब ठीक नहीं है, ये भक्तों की मानसिकता नहीं होती है। तो खैर, हनुमान जी शनि दशा को अपने वश में कर लेते हैं। तो ये सारी कथा हुई, ये बातों बातों में काफी चर्चा आगे बढ़ गई, परंतु ये सब सीखना भक्तों के लिए आवश्यक है। तो खैर, अभी ये हुआ कि अब पत्रिका जो मेघनाथ की हुई वो ऐसे हो गई कि उसकी मृत्यु होनी थी, अमर तो कोई वैसे हो नहीं सकता। तो मेघनाथ जैसे जैसे बड़ा हुआ बहुत शक्तिशाली हुआ, अपने युग अवस्था में इतना शक्तिशाली योद्धा हो गया, महा महारथी हो गया, केवल महारथी नहीं महा महारथी, हजारों योद्धाओं के संग एक साथ युद्ध कर सकता था। और शुक्राचार्य जो कि असुरों के गुरु हैं, जैसे देवताओं के गुरु हैं बृहस्पति, तो असुरों के देवता है शुक्राचार्य, तो शुक्राचार्य के द्वारा
उन्होंने ब्रह्मा जी शिव जी और भगवान विष्णु से भी उन्होंने आशीर्वाद प्राप्त किए अस्त्रों शस्त्रों के रूप में। अच्छा ये बताइए शस्त्र और अस्त्र में अंतर क्या है, आप जानते हैं शस्त्र और अस्त्र अंतर क्या है इनमें? शस्त्र वो है जो हाथों से चलाया जाता है, जैसे कोई तलवार है, भाल है इत्यादि, तो ये शस्त्र। और अस्त्र वो होता है जो मंत्रों के द्वारा फेंका जाता है, जैसे ब्रह्मास्त्र हो, ऐसे कोई चीज हाथ में चीज नहीं होती है फेंकने के लिए, केवल मंत्रों के द्वारा वो अस्त्र फेंका जाता है। और हाथों में हो भी तो उसको जो छोड़ना होता है वो मंत्रों के द्वारा होता है, तो मंत्रों का उच्चारण करना होता है। तो ऐसे मेघनाद ने बहुत सारे शक्तिशाली शस्त्र और अस्त्र प्राप्त कर लिए। ब्रह्मा जी से ब्रह्मास्त्र प्राप्त कर लिया, शिव जी से पाशुपत अस्त्र प्राप्त कर लिया, और भगवान विष्णु से नारायण अस्त्र या वैष्णव अस्त्र प्राप्त कर लिया। इसके अतिरिक्त बहुत ऐसे सारे शस्त्र और अस्त्र थे। इतना ही नहीं, मेघनाद तंत्र विद्या में बहुत ही प्रगत हो गया, और ऐसे ऐसे मायावी खेल वो खेल सकता था युद्ध भूमि में कि अचानक ओझल हो जाना, अदृश्य हो जाना, तरह तरह से यहां वहां से मायावी खेल युद्ध भूमि में करना। इसलिए वो इतना शक्तिशाली हो गया कि कोई भी मेघनाद का सामना नहीं कर सकता था। और उसने ब्रह्मा जी की एक बार उपासना की थी, और उपासना करते समय उसे एक शक्ति एक वरदान भी मिला था उस समय, इसका वर्णन भी अभी करेंगे। तो हुआ ये कि जब रावण को ऐसे बहुत सारे शाप मिले थे ना, तो उनमें से एक शाप देने वाले व्यक्ति थे नलकुवर, जो कुबेर के पुत्र थे। नलकुवर और मणिग्रीव का नाम हमने सुना है, उखल बंदन दामोदर लीला के वर्णन में इन दोनों का नाम हमने सुना है। तो एक अप्सरा थी जिनका नाम था रंभा, तो रंभा के ऊपर बलात्कार जब रावण ने किया, और रंभा फिर बाद में जाके नलकुवर के पास गए, तो नलकुवर ने रावण को शाप दिया कि यदि आईने तुमने कभी भी किसी भी स्त्री के साथ ऐसे जबरदस्ती किया, तुम्हारा सर फूट जाएगा, तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। तो रावण ने ये बात सुन ली। रावण ने अब सोचा कि अब तो मैं किसी स्त्री के प्रति जबरदस्ती नहीं कर सकता, परंतु क्रोध तो बहुत आया। इसलिए अगले दिन रावण ने अपनी सेना को लिया और इंद्रलोक के ऊपर आक्रमण कर लिया, और इतने शक्तिशाली थी रावण की सेना कि सारे देवलोक जो है, देवलोक के जो देवता थे वो इधर उधर चले गए। तो वहां पर मेघनाद चले आए, इंद्रदेव ने अपने सेना को आगे भेज दिया कि तुम युद्ध करो, मैं अभी आ रहा हूं। उधर इंद्रदेव भी भगवान विष्णु के पास गए कि हमारी रक्षा कीजिए, या तो आप मुझे ऐसी शक्ति प्रदान कीजिए कि मैं रावण की हत्या कर पाऊं, या तो फिर आप स्वयं युद्ध भूमि पे आइए और रावण का वध कर दीजिए, क्योंकि मैं तो बिल्कुल निस्सहाय हूं। ब्रह्मा जी के वरदान के कारण अब ये रावण इतना शक्तिशाली हो गया है कि इसका सामना करने वाला कोई भी व्यक्ति दिखाई नहीं पड़ रहा है सारे ब्रह्मांड में। तो भगवान विष्णु ने सांत्वना दी इंद्र को और कहा कि हे इंद्र, चिंता नहीं करो, तुम अब जाओ युद्ध भूमि में जाओ और रावण के साथ युद्ध करो, तुम नहीं मार पाओगे इसे, परंतु डरो नहीं, मैं आऊंगा, परंतु अब नहीं, अब रावण को मारने का समय नहीं आया है, सही समय पे मैं प्रकट हो जाऊंगा और मैं रावण की हत्या करूंगा, तुम आगे चलो। उस दौरान हुआ ये कि इंद्र की सेना तो आगे चली गई थी, तो इंद्रजीत भी वहां आ गए। इंद्रजीत ने इंद्र के पुत्र जयंत उनके साथ युद्ध किया, और इतना धुआंधार युद्ध वहां चला, अपने मायावी खेल के कारण जो है जयंत बिल्कुल भ्रांति में पड़ गए, उनको पता नहीं चला कहाँ से अस्त्र शस्त्र छोड़े जा रहे हैं, कभी यहाँ कभी वहां, कभी अदृश्य होकर कुछ कर रहे हैं। तो उधर
जयंत की माँ जो थी जिनका नाम था शची, इंद्र की पत्नी, शची देवी के जो पिता थे पुलोमा, वो युद्ध भूमि पे आए और जयंत को बालों से खींचकर बचा के रख ले गए। इसलिए शची का नाम भी है पौलोमी, पुलोम की पुत्री। तो खैर जब जयंत को ऐसे निकाल कर चल ले गए तो सारे देवताओं का साहस जो है वो फिर कम हो गया। उधर रावण आए, इंद्र भी पहुंचे, दोनों के बीच में युद्ध हुआ। तो उधर इंद्रजीत अदृश्य होकर इंद्र के सामने आए और इंद्र के प्रति युद्ध करना शुरू कर दिया और अपने ब्रह्म पाश आदि से इंद्र को बांध दिया। तो ऐसे ऐसे अस्त्र शस्त्र ब्रह्मा जी से और अन्य देवताओं से पाए थे कि अब इतने शक्तिशाली थे कि इंद्र देव को पूरी तरह से बांध दिया। तो रावण ने आदेश दे दिया कि अभी इंद्र को ले जाओ लंका। तो इंद्रदेव को गिरफ्तार करके फिर ले गए लंका इंद्र को मेघनाद। और जब वहां गए और फिर ब्रह्मा जी को पता चला, सारे देवतागण तो त्राही त्राही करके चले गए ब्रह्मा जी के पास, बचाइए बचाइए हमको, रक्षा कीजिए। तो ब्रह्मा जी ने कहा, अरे क्या किया जा सकता है, चलो मैं स्वयं आता हूं, हम जाते हैं लंका रावण के पास। तो ब्रह्मा जी स्वयं गए देवताओं के साथ में, आसमान में खड़े होकर ही रावण से कहा कि अरे रावण देखो, देवराज इंद्र को तुम छोड़ दो और मैं तुम्हारे पुत्र मेघनाद को ऐसे एक वरदान दूंगा जिससे कि वो बहुत शक्तिशाली हो जाएगा। तुम्हारे पुत्र मेघनाद ने इस तरह से युद्ध किया है, वो इतना वीर है कि मैं आज इसका नाम रखता हूं इंद्रजीत। पहले नाम मेघनाद था, अब इसका नाम मैं रखता हूं इंद्रजीत, क्योंकि इसने इंद्र जैसे योद्धा को भी हरा दिया है। तो इंद्रजीत ने मेघनाद ने बात सुनी तो कहा कि ठीक है, मुझे आप ये वरदान दीजिए कि मैं अमर हो जाऊं। ब्रह्मा जी ने कहा, ये तो संभव नहीं है। सृष्टि में जो भी व्यक्ति जन्म लेता है उस वो व्यक्ति अमर नहीं हो सकता है, तो कोई दूसरा वरदान मांगो। तो फिर इंद्रजीत या मेघनाद ने सोचा और कहा कि ठीक है, मुझे एक ऐसे वरदान दीजिए कि मैं युद्ध के प्रारंभ में एक यज्ञ करूंगा, उस यज्ञ में मैं आहुति अर्पण करूंगा और मंत्रों का उच्चारण करूंगा। जैसे ही मैं ऐसे करूं तो उस अग्नि से एक रथ प्रकट हो जाए और उस रथ में मैं जब तक मैं रहूंगा और जब तक वो रथ कार्यरत रहेगा तब तक कोई मुझे मार नहीं सकता, कोई मेरी मृत्यु नहीं करा सकेगा, मुझे मेरी हत्या नहीं कोई कर पाएगा। केवल यदि मैंने मंत्रों का उच्चारण नहीं किया हो या मैंने अग्नि में यज्ञ की अग्नि में आहुतियां नहीं डाली हो तब मात्र मेरी मृत्यु हो पाएगी। तो जो असुर वृत्ति के लोग होते हैं वो अमर होने का प्रयास करते हैं और तरह तरह से वरदान मांगते हैं। जब सीधा अमरत्व का वरदान नहीं पा सकते तो फिर कहीं आगे पीछे से ऐसे वरदान मांगते हैं जिसके द्वारा वो सोचते हैं कि उनकी बुद्धिमत्ता से वो प्राय अमर हो गए हैं। हिरण्यकश्यप में तो ऐसे ही मांगा था ना ब्रह्मा जी से, हिरण्यकश्यप ने कहा था मुझे वरदान दीजिए कि मैं अमर हो जाऊंगा, ब्रह्मा ने कहा नहीं हो सकता। तो फिर हिरण्यकश्यप ने वरदान मांगा था, आप सब जानते हैं कि कोई मुझे मनुष्य न मार सके, जानवर न मार सके, देव न मार सके, यक्ष राक्षस आदि असुर न मुझे मार सके, दिन में नहीं रात में नहीं अंदर नहीं बाहर नहीं ऊपर नहीं नीचे नहीं, इतने सारे शर्त डाल दिए। और ब्रह्मा जी ने कहा तथास्तु, परंतु भगवान हिरण्यकश्यप से ज्यादा बुद्धिमान थे, तो जितने भी शर्त रखे थे उनको बनाए रख के ताकि ब्रह्मा जी का मान रखा जाए क्योंकि ब्रह्मा जी ने ये वरदान दिए थे, उनके वचन को रख के भगवान श्री कृष्ण नरसिंह देव रूप में प्रकट हुए और उन्होंने हिरण्यकश्यप का वध कर दिया।
बाद में हाँ भगवान ने जाके ब्रह्मा जी से कहा एन रे तो क्या क्या वरदान दे तो ऐसे करके रखूंगा, ऐसे वरदान दे रहे हो फिर मुझे आके ये सब करना पड़ता है, ऐसे वैसे घूम फिर के आना के इसको मारना, सीधा भी नहीं मार सकता हूँ, न दिन में न रात में न ऊपर न नीचे न जल में न आसमान में जमीन पे कितने सारे चीजें हाँ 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 मिलाते गए यार, अगली बार वरदान दोगे तो थोड़ा सोच के देना। तो यहाँ भी लेकिन क्या करे, ब्रह्मा जी भी कभी कभी बाध्य हो जाते हैं। देखिए देवताओं का स्थान ऐसे होता है, देवता भी स्वतंत्र नहीं होते हैं, जब कोई इस तरह की तपस्या करता है तो कभी कभी बाध्य हो जाते हैं ऐसे वरदान देने के लिए, जो उनकी शक्ति में है, यदि वो शक्ति में है तो दे देते हैं। ब्रह्मा जी की ताकत में ये नहीं है कि वो अमरत्व की का वरदान दे दें, लेकिन जो उनकी शक्ति में है उतना दे देते हैं, तो देना पड़ा उनको। तो अब इंद्रजीत को भी ऐसे वरदान देना पड़ा, और इंद्रजीत तो सोच रहा था कि मैं कितना बुद्धिमान हूं, जैसे हिरण्यकश्यप सोच रहा था कि मैंने ऐसा इतना बुद्धिमान मैं हूं, मैंने ऐसे वरदान मांगा है कि अब मुझे कोई भी नहीं मार सकता। जैसे रावण ने भी वरदान मांगा था कि मेरी मृत्यु जो है जानवर से ना हो, राक्षस से नहीं, यक्षों से नहीं, असुरों से नहीं, इनसे नहीं, उनसे नहीं, परंतु एक चीज बोलना भूल गए, कौन मनुष्य से नहीं होना चाहिए, क्यों सोचता मनुष्य मेरे क्या बिगाड़ सकता है, मैं इतना बड़ा राक्षस हूं, मनुष्य मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अपने अहंकार के कारण वो एक थोड़ा सा दरवाजा में रास्ता छोड़ दिया, दरवाजा खुला इतना रख दिया, तो थोड़ा सा दरवाजा खुला रखना उतना ही काफी है। तो उस छोटे से जगह से भगवान अंदर आए, मार दिया रावण को, आगे चल के प्रभु रामचंद्र जाके रावण की हत्या करने वाले हैं। वैसे ही भगवान नरसिंहदेव ने हिरण्यकश्यप का वध कर दिया। तो अब इंद्रजीत भी सोच रहा था कि मैंने पूरा दरवाजा बंद कर दिया, लेकिन बंद नहीं किया, थोड़ा दरवाजा खुला था, अब उतना काफी था। और आगे चल के हम सुनने वाले हैं, आज यदि संभव नहीं हुआ तो कल सुनेंगे हम सुबह, कि कैसे छोटे से दरवाजे जो खुला रखा था अमरत्व के दरवाजे में, तो लक्ष्मण जी कैसे प्रवेश कर गए और कैसे उन्होंने जाके फिर मेघनाद इंद्रजीत की हत्या की। तो फिर ऐसे वरदान जब मांगा इंद्रजीत ने तो ब्रह्मा जी ने हाँ कह दिया, और फिर इंद्रदेव को लौटा दिया इंद्रजीत ने, और इंद्रदेव वापस इंद्रलोक चले गए। तो इस तरह से समय बीत गया, उधर इंद्रजीत और ज्यादा से ज्यादा शक्तिशाली होता गया होता गया, और आगे चल के फिर रावण ने सीता देवी का अपहरण कर लिया और हनुमान जी वहां पहुंचे। जब हनुमान जी पहुंचे, वो शनि की कथा तो आपको बताई, परंतु उसी समय इंद्रजीत, थोड़ी देर बाद इंद्रजीत के साथ भी सामना होना था हनुमान जी का। जब हनुमान जी ने सीता देवी के पास जाकर उनको संदेश दिया श्री रामचंद्र का, तो सीता देवी ने तो पहले विश्वास नहीं किया, कौन है ये बंदर है क्या है, बंदर के ऊपर कैसे विश्वास कर सकते हैं, बंदर बड़े चंचल होते हैं, और ये कहीं रावण तो नहीं है जो वेश बदल के आया है, बहुत संशय हुआ सीता देवी के हृदय में। लेकिन धीरे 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 से हनुमान जी ने सीता देवी का विश्वास जीत लिया, और फिर वो अंगूठी भी दे दी और कहा कि मैं ही आपको ले जाऊंगा समुद्र पार करके। सीता देवी ने कहा नहीं। तो बाद में चल के हनुमान ने सोचा कि अब मैं यहां आया हूं और सीता देवी की खबर लेने के लिए मैं आया था, श्री राम ने हमें सबको ये आदेश दिया था कि सीता को ढूंढो, और ढूंढने के बाद मुझे आके खबर दे दो, तो मेरा उद्देश्य ये है, परंतु अब मैं समुद्र पार करके वापस जाऊंगा, इसके पहले मैं कुछ अनुमान लगाऊं कि ये लंका में रावण की सेना कैसी है, ये लंका कैसे है शहर, ये कुछ थोड़ा जान लो। युद्ध के पहले यदि शत्रु की सेना कैसी है, उसकी शक्ति कैसी है, ये सब जान लेना अच्छा होता है।
तो हनुमान जी ने सोचा कि मैं रावण को भी देखना चाहता हूँ, लेकिन रावण सोचेगा मैं तो क्या तुच्छ व्यक्ति हूं, तो कोई मुझे अंदर जाने के लिए भी नहीं देगा, इसलिए मुझे ऐसे कुछ उत्पात करना है यहाँ पर, ऐसे उपद्रव मचाना चाहिए मुझे यहाँ पे कि जिसके द्वारा लोग मुझे रावण के पास ले जाएंगे। तो फिर वहां पे अशोक वाटिका में हनुमान ने तहस नहस करना शुरू कर दिया, सारे पेड़ों को उखाड़ कर यहां वहां फेंक दिया, जो भी पर्वत थे उनको भी तोड़ दिया, वहां जो राक्षसों के देवता थे उनका मंदिर था वो सारा मंदिर का मंदिर ही तोड़ दिया, जिस पहाड़ के ऊपर वो खड़ा था उसको भी तोड़ दिया। सो राक्षसियां जो थी वो जो सीता की पहरेदारी करने के लिए वहां थी वो सो रही थी, वो भी उठ गए, अरे क्या हो गया क्या हो गया। उनमें से थोड़े लोग भाग के रावण के पास चले गए, रावण से कहा कि ऐसे ऐसे एक बंदर है जो वहां खड़ा है। रावण ने तहस नहस करने के बाद अशोक वाटिका के द्वार पे गए, जब राक्षसियां वहां पर आई हनुमान जी ने अपना विशाल शरीर प्रकट किया जो कि समुद्र के ऊपर छलांग मारते समय उन्होंने स्वीकार किया था। हनुमान अपने शरीर को बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो उस समय थोड़े राक्षसी जो बाकी थी वो जाके सीता के पास गई, ये बंदर तुम्हारे साथ बात कर रहा था, क्या बोल रहा था, ये कौन है? तो सीता देवी ने कहा, अरे देखो उसका शरीर इतना बड़ा, ये तो मुझे लगता है राक्षस है, आप भी राक्षस हो, तो राक्षसी राक्षस को जाने, मैं नहीं जानती ये कौन है। तो फिर ये राक्षसी जो है वो रावण के पास गई, ये ऐसे बहुत बड़ा राक्षस बंदर है जो इतना विशाल रूप धारण करके अशोक वाटिका के सामने खड़ा है और सीता देवी से ये बात कर रहा था। सीता से हमने पूछा तो कहने लगी कि मुझे पता नहीं ये कौन है। तो रावण ने वैसे भी अपने सैनिकों को भेजा, एक के बाद एक जितने भी सैनिक आ रहे थे उनका वध हनुमान ने किया। पहले तो अशोक वाटिका के रक्षक थे और फिर वो मंदिर के रक्षक थे, सबको मार दिया हनुमान ने बड़े आसानी से। जब ये सैनिक आए तो हनुमान ने अपना शरीर विशाल करके अपनी पूंछ इस तरह से जोर से हिलाई कि उसकी आवाज जो है वो सारी लंका में फैल गई और लंका में जितने भी लोग थे उनके हृदय में डर पैदा हो गया कि क्या आवाज है, भयंकर आवाज, हनुमान जी के पूंछ के हिलने की आवाज। तो वो आए तो आसानी से हनुमान जी ने कोई लोहे की छड़ी पकड़ ली और बड़े जोर से आक्रमण करके प्रहार किया और उन सैनिकों का वध कर दिया। जब रावण तक खबर पहुंची तो उन्होंने और अपने थोड़े सेनापतियों को भेजा, इन सेनापतियों की हत्या भी कर दी उन्होंने हनुमान जी ने युद्ध करके। फिर बाद में उन्होंने अपने पुत्र को भेजा जिसका नाम था अक्षय या अक्षय कुमार, अक्षय कुमार भी आया वहां पे। रावण ने एक इशारा किया अक्ष को जो दरबार में बैठा था, रावण के दृष्टि को देखकर समझ गए अक्ष की रावण क्या बोलना चाहते, कूद पड़े और सीधे युद्ध में चले गए हनुमान जी के साथ। वहां जाकर युद्ध किया, बहुत ही शूर वीर था अक्ष। तो हनुमान जी प्रसन्न हुए देखकर, ये लड़का बहुत शूरवीर है, परंतु यदि मैंने इसको अभी नहीं मारा तो ये तो शक्तिशाली, इसकी शक्ति तो बढ़ती जा रही है, तो ये मुझे पराजित कर देगा, फिर समस्या हो जाएगी। इसलिए फिर हनुमान जी ने अक्ष का भी वध कर दिया। तब ये सब होता रहा, एक के बाद एक बड़े बड़े सेनापति उनकी मृत्यु हो गई और अक्ष की भी मृत्यु हो गई। तो फिर रावण ने सोचा कि ये तो कोई साधारण बंदर नहीं लगता है, तो अपने पुत्र इंद्रजीत को बुलाया, जाके देखो ये क्या है, ये कौन है, ये बंदर तो कोई ऐसे कोई काम नहीं कर सकता। तो इंद्रजीत गए, जब इंद्रजीत को देखा तो हनुमान ने सोचा हाँ चलो इसके साथ में युद्ध करूंगा। तो इंद्रजीत ने तरह तरह के अस्त्र शस्त्र फेंके हनुमान के ऊपर, लेकिन इसका कोई प्रभाव नहीं हुआ हनुमान के ऊपर। हनुमान जी ने बहुत आक्रमण किया, प्रहार किया, लेकिन हनुमान के प्रहार का भी कोई फर्क नहीं पड़ा इंद्रजीत के ऊपर। ऐसे काफी समय तक दोनों के बीच में युद्ध चलता रहा और फिर इंद्रजीत ने सोचा अब मैं क्या करूं,
इस बंदर को कैसे वश में कर लूं? एक ही उपाय है, मुझे मेरे ब्रह्म पाश का प्रयोग करना चाहिए, जिसका मैंने प्रयोग इंद्र के साथ किया था। तो तुरंत इंद्रजीत ने अपने ब्रह्म पाश को फेंक दिया और तुरंत ही हनुमान जी उससे बंध गए। जैसे बंध गए, हनुमान जी प्राय बेहोश हो गए और गिर पड़े, और होश तुरंत आ गया उनको, और उनको पता चला कि क्या हो गया है। उन्होंने अपने बद्ध अवस्था को देखा और वो जान गए कि ये ब्रह्म पाश फेंका है इंद्रजीत ने। परंतु हनुमान सोचने लगे, बहुत वर्ष पूर्व ब्रह्मा जी ने मुझे वरदान दिया था कि उनके नाम के जितने भी अस्त्र या शस्त्र हैं वो मेरे ऊपर प्रभाव नहीं करेंगे, और प्रभाव करेंगे भी तो बहुत ही कम समय के लिए, थोड़े समय के बाद उनका प्रभाव खत्म हो जाएगा। तो हनुमान जी सोचने लगे, ठीक है, मैं थोड़ी प्रतीक्षा करता हूं, मेरे लिए कोई डरने की बात नहीं है, थोड़े समय के बाद जो है ये ब्रह्म पाश का असर खत्म हो जाएगा, मैं मुक्त हो जाऊंगा। वैसे भी मैं रावण को देखना चाहता हूं ना, इसलिए लोग मुझे गिरफ्तार करें तो मैं वहां जाऊंगा। तो राक्षस लोग आए, रस्सी से हनुमान को बांध दिया। अब देखिए, ये ब्रह्म पाश जो है ना, ब्रह्मास्त्र, एक ऐसा अस्त्र है जिसका भी अपना अभिमान है। वो सोचता है कि मैं किसी दूसरे अस्त्र के साथ रह नहीं सकता, या तो मैं या दूसरा। जब मेरा प्रयोग हो रहा है तो दूसरा कोई बंधन का कारण नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब इन राक्षसों ने आके रस्सी भी बांध दी थी तो ब्रह्मास्त्र या ब्रह्म पाश का प्रभाव खत्म हो गया। तो हनुमान जी ने नाटक करना शुरू कर दिया कि मानो वो बहुत कष्ट में है, उनको बहुत दर्द हो रहा है, ये राक्षस उनको रस्सी से बांध रहे हैं। लेकिन इंद्रजीत बुद्धिमान था, समझ गया ये बंदर नाटक कर रहा है, ये मुक्त हो गया है, मेरे ब्रह्म पाश के प्रभाव से भी मुक्त हो गया। ये मूर्ख राक्षस ने उसको बांध दिया, मेरा ब्रह्म पाश से पहले से बंधा हुआ था, लेकिन और जाके रस्सी से बांध के इन्होंने सारा मामला बिगाड़ दिया। लेकिन फिर भी ये नाटक क्यों कर रहा है? इसे बद होने की ठीक है, देखते हैं क्या करता है। तो हनुमान जी आए रावण के सामने, तो रावण ने अपने मंत्रियों से कहा कि जरा प्रश्न करो उसे। तो सारे मंत्री ने एक के बाद एक कहा कि देखो, हमें सच सच बताओ, तुम कौन हो, कैसे आए हो, क्यों आए हो, तुमने सच बात कर बताई तो हम तुमको मुक्त कर देंगे। तो रावण ने कहा कि मैं सुग्रीव का एक दास हूं, उनका मित्र हूं, और सुग्रीव ने मुझे संदेश भेजा है कि आपको धर्मज्ञ होना चाहिए, धर्म परायण होना चाहिए, धर्म के सिद्धांतों के अनुसार आपको राज्य करना चाहिए, आप इतने बड़े राजा हैं, आप इस तरह से गलत काम आपको करना शोभा नहीं देता है। जब हनुमान जी ने पहले बार रावण को देखा, आश्चर्यचकित हो गए कि रावण का चेहरा, रावण की शक्ति, रावण का हाव भाव देखकर सोचने लगे कि अरे, यदि ये व्यक्ति धर्मपरायण होता तो ये कितना बड़ा आदमी हो जाता सारे ब्रह्मांड में, परंतु दुष्ट निकला दुर्भाग्य से। तो खैर, अभी मैं देखूं क्या कर सकते हैं। तो फिर बातचीत शुरू हो गई उनके बीच में और हनुमान जी के बीच में। फिर राम ने बहुत टोका, क्षमा कीजिए, हनुमान जी ने बहुत टोका रावण को कि आपको, मैं राम का दास हूं और किस तरह से आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई, आप सीता देवी का अपहरण करके यहाँ पर उसको लेकर आए, तुरंत छोड़ दीजिए, अभी भी समय है। तो रावण को गुस्सा आया, उन्होंने कहा इसकी हत्या कर दो। जब विभीषण सामने आए और विभीषण ने कहा कि देखो, ये मर्यादा के विरुद्ध है, कोई भी दूत होता है हमारे शत्रु से भी यदि दूत आया हो, कभी भी उसकी हत्या नहीं करनी चाहिए, अधिक से अधिक उसे घायल करके भेज सकते हो, परंतु उसको मार नहीं सकते हो जान से। तो खैर, विभीषण की बात मान ली रावण ने, और सोचा रावण ने, ये बंदर है ना, बंदरों को अपने पूंछ के ऊपर बहुत अभिमान रहता है, तो इस पूंछ को हम जला देंगे तो इसका मान भी भंग हो जाएगा, इसका अपमान हो जाएगा, और ये एक उपहास का एक पात्र बन जाएगा।
तो उन्होंने आदेश दिया कि कपड़ा लाओ, उसे तेल आदि में भिगो के लाओ, उसको जला डालो इसका पूंछ। तो हनुमान के पूंछ के कपड़ा जो है लपेट लिया तेल लगा के और उसको फिर जला दिया। उधर जब जल गए तो हनुमान जी कूद पड़े, यहां वहां कूद पड़े। उधर सीता देवी में को खबर पहुंची कि क्या हो गया, कि हनुमान जी यहां वहां यहाँ के सब जला रहे थे ना। तो सीता देवी ने अग्निदेव से प्रार्थना की कि हे देव, यदि आज तक मैंने कोई भी पुण्य किया हो, कोई भी अच्छे कार्य किए हो, तो आप कृपया हनुमान जी को हानि मत पहुंचाइए, आप ठंड हो जाइए। तो उस समय तुरंत हनुमान ने देखा कि अरे ये अग्नि से मुझे कोई गर्मी नहीं लग रही, ठंडक लग रही, जैसे कोई बर्फ डाल रहा है मेरे पूंछ के ऊपर। तो हनुमान जी को पता नहीं चला कि ऐसे क्यों हो रहा है, लेकिन सोचने लगे ये तो अवश्य सीता देवी की कृपा होगी या श्री रामचंद्र की कृपा होगी। और फिर हनुमान जी ने अपना शरीर बड़ा कर दिया, फिर से एकदम छोटा कर दिया, ताकि जो लपेटा हुआ कपड़ा था वो तो निकल गया। और सब जगह लंका में जो है आग लगा के फिर हनुमान जी समुद्र में गए, आग को बुझा दिया और फिर वापस उड़ के चले गए, समुद्र पार करके श्री राम के पास चले गए। तो उसके पहले तो इतना तहस नहस सारे लंका में कर दिया था, रावण भी हैरान हो गया कि एक बंदर ऐसे करता है तो इतने लाखों लाखों बंदर हैं तो क्या होगा। लेकिन ये पहली बार इंद्रजीत का सामना राम की सेना से हुआ। और फिर युद्ध जब शुरू हुआ तो तीन बार ऐसे श्री राम और लक्ष्मण के साथ इंद्रदेव क्षमा कीजिए इंद्रजीत का सामना हुआ, और अंततः लक्ष्मण ने इंद्रजीत की हत्या की। तो युद्ध भूमि पर किस तरह से आक्रमण किया, किस तरह से युद्ध हुआ इंद्रजीत और राम की सेना के बीच में एक के बाद एक, फिर हनुमान की भूमिका कैसे थी, लक्ष्मण ने क्या किया, अंततः लक्ष्मण ने कैसे इंद्रजीत का वध कर दिया, ये यदि आपको जानना है तो आपको कल सुबह यहाँ पर 8 बजे आना है। कल रामनवमी है तो रामनवमी के अवसर पे अधिक से अधिक समय भगवान की कथाएं सुनने में, भगवान के नाम के संकीर्तन करने में हमें बिताना चाहिए। तो कृपया कल सुबह भी आइए, संकीर्तन में शामिल होइए, कथा सुनिए और फिर सारे दिन भर भगवान की भावना में रहिए। श्री रामचंद्र भगवान की जय, श्री सीता राम लक्ष्मण हनुमान की जय, श्री श्री राधा गोकुलानंद की जय, गौर प्रेमानंदे, हरे कृष्ण।